तो जी हाँ कहाँ है वो माए जो अपने बच्चे के सर की जो और लिखों से बहुत ज्यादा परेशान है आज की ये रेमेडी अगर आपने टाइम निकाल के पांच मिनट की यह वीडियो देख ली तो जनाब आपके लिए ये वीडियो बहुत बेनिफिशियल साबित होगी लेकिन करना आपने ये है कि इस वीडियो को जरूर वॉच कर अगर आप भी तरह तरह के शैम्पू एंटीलाइज शैम्पू यूज करने के बाद फेल हो चुके हैं तो आप इस रेमेडी को एक दफा जरूर ट्राई करेंगे और फिर इनशाला मुझे उम्मीद है आप लोग मेरे कमेंट्स सेक्शन में आके मुझे फीडबैक अपना जरूर शेयर करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरे बेटे का सर माशाल्लाह से साफ सुथरा है मेरे बच्चे भी स्कूल घोएंगे और जिन माओ के बच्चे स्कूल घोएंगे उनके लिए तो ये बहुत अहम मसला है तो देखिए इसके साथ साथ आपके बच्चे की दिमागी हेल्थ भी इम्प्रूव होगी यानी अगर बच्चों के सर में से जुए निकल जाएंगी तो डेफिनेटली आपका बच्चा रिलैक्स फील करेगा तो यहाँ पे मैं आप लोगों को सारी डिटेल बताऊंगी कि किस तरह आपने इसको यूज करना है तो जनाब यहाँ पे आप अगर पहुंच चुके हैं तो मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर दें ताकि बाजी टोटका आर के ऊपर इस चैनल के ऊपर आपको जो कंटेंट मिलेगा वो टिप्स एंड ट्रिक्स एंड टोटकाज होंगे ठीक है जी विद बाजी एक्सपर्ट्स तो आप लोगों ने इस तरह का कंटेंट देखने के लिए मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब तो करना पड़ेगा ना तो फटाफट से सब्सक्राइब करिए चले चलते हैं जी वीडियो की तरफ तो जी असला वन वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल वेलकम टू माई ब्यूटिफुल वीडियो गाइस मैं एक बहुत ही अमेजिंग बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो में आप लोगों को खुश आमदी कहती हूँ तो चले जी हम यहाँ पे सबसे पहले अपनी रेमेडी को करते हैं स्टार्ट ये वो रेमेडी है जो तमाम चीजें तमाम इंग्रेडिएंट्स आपके घर में आपके किचन में और आपके वॉशरूम में मौजूद हैं। इन दोनों चीजों की चीजों को लेकर आपने मिक्सअप करना है और अपने बच्चे के सर पे अप्लाई करके आप लोग इनशाला हंड्रेड परसेंट रिजल्ट पॉजिटिव पाएंगे फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमने एक बर्तन ले लेना है जो वो बर्तन हमने जो भी लेना है वो स्टेनलेस स्टील या लोहे वगैरह का इस तरह का बर्तन नहीं होना चाहिए बर्तन हो या पत्थर की कटोरी ले लें आप चीनी की ले लें मेलामाइन की प्लास्टिक की वो आप पे डिपेंड करता है लेकिन ये चीज आप लाजमी याद रखिएगा कि आपने स्टील का कोई भी बर्तन या सिल्वर का बर्तन इसमें नहीं लेना है ले ले। अच्छा जी यहाँ पे आपने एक अदद लेमन को मैंने स्क्वीज कर लिया है लीमू का रस हमें चाहिए तकरीबन एक से डेढ़ चम्मच आपने लेमन का हिसाब लगा लेना अगर एक लेमन से इतना निकल आए तो वेल एंड गुड नहीं तो आप एक और लेमन जो है वो ऐड कर सकते हैं जैसा कि मुझे जरूरत और नहीं थी एक चम्मच मुझे मिल गया था तो सो मैंने कहा जी इतना ही ठीक है अगर आपको जरूरत महसूस हो तो आपने फिर ज्यादा ले लेना है लेमन जो है तकरीबन जो है तकरीबन आप अगर बच्ची के लगा रहे हैं अपनी बेटी के सर पे तो उसके बाल अगर हिप तक भी हैं तो आपने फिर भी लेमन एक से डेढ़ चम्मच ही इसकी क्वांटिटी रखनी है लेमन की क्वांटिटी आपने ऊपर नीचे नहीं करनी है उसके बाद आपके पास लेमन का जूस आ गया इसके अंदर जो बीज अगर आप रिमूव करना चाहें तो कर ले नहीं करना चाहें तो कोई मसला नहीं है उसके बाद बहुत सी मेरी हैं ऐसी होंगी जिनके पास अभी फिलहाल एंटीलाइज शैंपू घर पे अवेलेबल नहीं है अगर तो आपके पास अवेलेबल है तो वेल एंड गुड करना है अदरक का टुकड़ा ले ले कूट लेना है उसके बाद आपने किसी भी मलमल के कपड़े में या अपनी किचन के जो रुमाल होते हैं उसमें उसको डाल के निचोड़ लीजिए और हमारे पास अदरक का रस आ गया एक चम्मच आपने अदरक का रस ऐड कर लेना है एक चम्मच आपने लेमन का रस ऐड कर लेना है ठीक है जी और इन दोनों चीजों को मिक्स कर लेना है अगर आपके पास एंटीलाइज शैंपू नहीं है अगर आपके पास एंटीलाइज शैंपू है तो फिर आप जो है वो अदरक ना ऐड करिएगा उसके बाद यहाँ पे आपने कोई भी जो शैंपू रेगुलर आप लोग यूज करते हैं तो वो शैंपू ले लीजिए तकरीबन दो चम्मच आप वो ऐड करिए यहाँ पे मैं अपने बेटे के सर पे अप्लाई करूंगी तो जाहिर आपको पता बच्चों के जो बाल होते हैं बड़ों बेटों के वो छोटे ही होते हैं तो वो फिर मैं क्वांटिटी उसी हिसाब से बनाने लगी हूँ तो यहाँ पे आपने इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ये देखें जी हमारा ये कितना अच्छा शाइनी सा ये हमारा और कितना रनी सा टेक्सचर है इसका और कितना खूबसूरत लग रहा है ये हमारा जो है ये हमारा रेडी हो चुका है अब हमने इसको अप्लाई कैसे करना है कितनी देर करना है और कैसे फिर बाद में इसको यूज करना है अच्छा जी जब हमने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया मिक्स करने के बाद आपने यहां पे इसको फाइव मिनट के रेस्ट दे देनी है मिनट रेस्ट देने के बाद आप लोगों ने फिर अपने बच्चे के सिंपली सर को गीला करना है जैसे कि वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे कैसे अप्लाई करना है आपने तो चलें जी फटाफट से चुटकी मार के हम करते हैं <laughs> अपनी रेमेडी को अप्लाई यहाँ पे बच्चे का सर आपने अच्छे से गीला कर लेना है सर को गीला करने के बाद इस आपने रेमेडी को अप्लाई कर देना है इस पेस्ट को सर में और आपने अच्छे से उसको मिक्स कर देना ये बिल्कुल ऐसे ही होगा जैसे शैम्पू अप्लाई किया बच्चे को कहिएगा आई जरा बंद रख लें ठीक है जी तो बाल अच्छे से गीले होने के बाद ही ये अप्लाई करिएगा फिर दो से तीन मिनट की आपने मजीद रेस्ट दे देनी अप्लाई करने के बाद ताकि ये अच्छी तरह से वो आप बच्चे के सर के अंदर अच्छी तरह से ये अपना असर छोड़ दे तो दो से तीन मिनट रेस्ट देने के बाद आपने सिंपली बच्चे का सर वॉश कर देना तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपनी बेटी का सर वॉश कर दिया है इतने शाइनी और इतने खूबसूरत बाल भी लग रहे हैं और बहुत अच्छा रिजल्ट आया पर आप लोगों ने उसके बाद सिंपली क्योंकि मेरे बेटे के सर में तो जुए नहीं है तो आप लोगों ने सिंपली फिर उसके बाद बालों के बच्चों के बच्चों बालों में कंगी मार लेनी है अच्छे से ताकि कंगी में जो मरीज हुए हैं जितनी लिखे बेजान होंगी वो सारी आ जाएंगे बाहर तो शेजादियों थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो आई होप आप लोगों को पसंद आई हो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स के सर्कल में इस वीडियो को जरूर शेयर करिए और इनशाला मैं आपकी खिदमत में हाजिर हो जाऊंगी एक नई वीडियो एक नए कॉन्टेंट के साथ तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखें और बाजी टोट के आर आर सी को अपनी दुआ में याद रखिए थैंक यू सो मच मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज थैंक यू फॉर वॉचिंग आई